कई बार सुनने में आता है कि किसी भी इंसान को हिचकी बहुत ज़्यादा आ रही है। इस हिचकी के लिए आज मैं आप लोगों को एक बहुत ही घरेलू सा उपाय बता रही हूँ। तुलसी जो कि हमारे घर में एक आसानी से मिलने वाला बहुत ही अद्भुत प्लांट है। इसी तुलसी का अगर हम लोग हिचकी में उपयोग करते हैं तो हमारी हिचकी की प्रॉब्लम छूमंतर हो जाएगी। तुलसी का प्रयोग हम लोग हिचकी, क्रॉनिक कफ, अस्थमा, एंटी इन्फ्लामेशन और वन ऑफ द बेस्ट डिटॉक्स के रूप में भी कर सकते हैं। अब क्वेश्चन ये आता है कि इसका यूज़ हम कैसे करेंगे। या तो इसके 1 या 2 पत्ते हम सुबह खाली पेट निगल लें, या हम लोग हमारी चाय के साथ इसके 1 या 2 पत्तों का सेवन कर सकते हैं।